तुम जानते हो हमें हिचकियाँ क्यों आती है और क्या कोई हमें याद करता है तभी हिचकियाँ आती है? हमारी बॉडी के अंदर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है। ये हमें सांस लेने में मदद करती है। जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते रहते हैं और जल्दी से कोल्ड ड्रिंक पीते रहते हैं तब हमारा डायफ्राम इरिटेट हो जाता है। इसी टाइम हमारी बॉडी के अंदर हवा तेज से घुसती है और कुछ सेकंड के लिए हमारा वोकल कॉर्ड बंद हो जाता है। इसी वजह से ये डायफ्राम जल्दी से कॉन्ट्रैक्ट होने लगता है, जिससे हवा अंदर नहीं जाती और ये डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करके आवाज निकालता है। तो ये हिचकियों का प्रॉब्लम हमारी बॉडी के डायफ्राम का कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होता है। सो गाइस, एट द एंड अगर आपको ये वाई पसंद आया हो तो वाई वालों को सब्सक्राइब कर